पापा देखो मैं मम्मी की सोने की मूर्ति चुरा के लाया हूँ। अरे वाह राजू बेटा, बहुत अच्छा किया, चलो इसे बेच देते हैं। पापा लाओ मुझे दो, मैं बेचूंगा इसको। चुप कर, पहले इसे देख लो असली है नकली। पापा लाओ मैं देखूंगा। अबे हट जा, छोड़ मेरा हाथ। अरे पापा ये क्या किया तुमने, चली गई ना नदी में। कोई बात नहीं बेटा, मेरे पास उसे ढूंढने वाली मशीन है। ओ शिट, ये क्या निकल गया। राजू तेरी मम्मी आ रही है, अब क्या करे। पापा अगर ये लोग वीडियो को लाइक कर दिए तो मैं नकली मूर्ति बना सकता हूँ। ठीक है बना, सबने लाइक कर दिया। पहले इस गिलास में मिट्टी लेता हूँ और अब इसे सेम पहले वाली मूर्ति जैसा शेप देता हूँ और अब ये सूख चुका है। अब इस पे गोल्ड कलर का पेंट कर देता हूँ। चलो फाइनली नकली मूर्ति बन गई। अरे राजू यहाँ पर क्या कर रहा है? इसके हाथ में तो मेरी सोने की मूर्ति है, कुछ तो गड़बड़ है। इसे यहाँ पर रख देता हूँ। अरे ये क्या, इस मूर्ति में से तो पेंट निकल रहा है।